मोबाइल फ़ोन का फ़ोल्डर निकालने के लिए मोबाइल फ़ोन इसमें रख के एक बार वैसे उठा के दिखाओ, लूज़ करो उसको, बिल्कुल अच्छे से ये फ़ोल्डर को पकड़ लेता है। हीट करके आपको रखना है इसमें। फ़ोन को इस वाले नट से फ़ोन को टाइट करके, और हम इसको जैसे जैसे घुमाते रहेंगे ये नीचे इससे टच होगा तो ये फ़ोल्डर धीरे धीरे बाहर निकल जाएगा। 1620 रुपये में मात्र।